सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। स्वागत है एक और नए ब्लॉग में। और आज का सीन कुछ ऐसा है, आज मैं टिफ़िन टॉप जा रहा हूँ। वहाँ मैं पहले भी जा चुका हूँ, तो मैं सोच रहा हूँ कि आज कुछ अलग करते हैं। मतलब कि जैसे मैं रेगुलर ब्लॉग बनाता हूँ उस टाइप का ब्लॉग नहीं बनाता हूँ। मैंने बहुत सारे यूट्यूब में वीडियोस ब्लॉग्स देखे हैं, वो वाले कि साइलेंट ब्लॉग जैसे, मतलब कहते हैं ना कि उसमें, अब मैं आपको कैसे समझाऊं, आप आगे ब्लॉग में देखना जो मैं दिखाऊंगा अभी आपको आगे, वैसा वाला ब्लॉग बना के देखता हूँ, एक ट्राई करता हूँ, क्योंकि मुझे वैसे ब्लॉग ना उनके अच्छे लगते हैं। तो मैं भी बनाने की कोशिश करता हूँ, और आप बताना कि उसमें मैं और कैसे बना सकता हूँ। मतलब जैसा भी मुझसे बनेगा मैं वैसा बना रहा हूँ। तो टिफ़िन टॉप जा रहे हैं, वैसे मैं वहाँ पहले भी जा चुका हूँ, तो जिसको वो पूरी डिटेल वीडियो देखनी है वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। और चलते हैं, और हमारे साथ कौन कौन जा रहा है हम लोग, वो आप आगे ब्लॉग में देख लेना, और सब आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन जा रहा है कौन नहीं जा रहा है। तो चलो शुरू करते हैं ब्लॉग। इतना ही है। इतना ही तो है। दोबारा बात करो भाई। आज तो चाइना पीक जाके मजा ही आ जाएगा, है ना। चाइना पीक है टिफिन टॉप। हाँ, दोनों में से एक जगह मैं जाएंगे। तो ना चाइना पीक गई हूँ ना टिफिन टॉप गई हूँ, जहाँ है वहाँ। पानी पी लो। और ये मेरा पिंक पिंक तो है लड़कियों वाला। ये मैं लूंगा। यहाँ पर पूरा ये निकालू और ये पाँच चलो अपने फोन से एक शॉर्ट्स बनाओ ना, वो वाला। कितने पैसे? है यहाँ पे अच्छा है। अब किसी को जलन होगी। कितना है भैया प्राइस? ये उड़ाएगा यार। वैसे दे देना सर। ये पैसे हम खींच लेंगे है ना, हम खींच लेंगे। आपका मोबाइल देता है फोटो खींच के मैं खींचे तो ड्रेस का 100 रुपये, और फोटो लेके वो अलग है। अच्छा आता है मैम, देखिए यार जगह है। फोटो खींचनी है। खिंच गई। रानी तू हमें डरा रही थी ना। तो राहोगी मैं इससे डरती हूँ क्या? नहीं, मैं खो गई बोल के। इतने से जंगल में जो खो गई।
चले जा रहे हैं। यहाँ को करो ना कूद जाओ। आहा ठंडा।